अस्सलाम वालेकुम जी। आज हम बना रहे थे चिकन निहारी, तो इसकी भी रेसिपी आप लोगों से शेयर करेंगे। ये हमने जी इसके लिए चिकन निहारी के लिए 2.5 किलो गोश्त ले लिया। इसके बड़े बड़े पीसेस हमने करवा लिए हैं। तो ये 2.5 किलो है हमारे पास गोश्त, हमने धो लिया है। बड़े पीसेस इसलिए रखे हैं कि निहारी में छोटे पीसेस घुल जाते हैं। तो पहले हमने बीफ की भी बनाई हुई है, अब हम ये चिकन की बना रहे हैं। तो इसकी भी रेसिपी आप लोगों को मुकम्मल देंगे, और आप लोग हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें। ये जी 2 प्याज हमने बड़े बड़े काट लिए हैं, इनको ब्राउन करेंगे। कुछ हम निहारी के मसाले के लिए रख लेंगे, बाकी हम चिकन के अंदर भूनेंगे। और 4 चम्मच के करीब हमने लहसुन अदरक कूट लिया है। तो ये होममेड घर का मसाला निहारी का हमने बनाया हुआ है। तो ये हमने 6 चम्मच ले लिए हैं, आप अपनी ज़रूरत के मुताबिक इस्तेमाल करें। तो इधर हमने जी देग में आधा लीटर के करीब ऑयल डाल दिया और इसको गर्म होने देंगे। जी ऑयल हमारा गर्म हो गया है दरमियाना सा। अब हम प्याज शामिल कर देंगे। जी इनको अब हम ब्राउन होने देंगे। जी एक नज़र आपको प्याज दिखा दें, ब्राउन होना शुरू हो गए। हमने इसको गोल्डन ब्राउन करना है। जी प्याज हमारे ब्राउन हो गए, तो थोड़े से हम निकाल लेंगे। जी हमने थोड़े से निकाल लिए, और लहसुन अदरक फ्रेश कुटा हुआ अब हम डाल देंगे। आप भी हर चीज़ में फ्रेश कुटा हुआ लहसुन अदरक डाला करें, इसका अपना ही मज़ा है। जी लहसुन अदरक हमारा भी भुन गया है, अब हम गोश्त शामिल कर देंगे। जी अब हम इसको अच्छी तरह फ्राई करेंगे। जी प्याज हमने इसलिए ब्राउन किए हैं, और लहसुन अदरक इसमें चिकन को फ्राई करेंगे। शुरू में हमने इसलिए डाल दिए प्याज की ये चिकन की स्मेल वगैरह ख़त्म हो जाएगी। तो अब हम इसको फ्राई करेंगे पहले अच्छी तरह। ये चिकन हमने काफ़ी फ्राई कर लिया। अब हम इसमें मसाला ऐड कर देंगे और इसको थोड़ा सा 1 मिनट इसको हम अच्छी तरह मिक्स करेंगे। जी मसाले को हमने अच्छी तरह मिक्स कर दिया है। अब हम थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छी तरह भूनेंगे। जी थोड़ी देर हम इसको ढाँप देंगे और फिर हम इसको भूनेंगे अच्छी तरह। फिर इसको पकने के लिए पानी लगाएंगे। जी काफ़ी हमने अच्छी बुनाई कर ली है। ये देखें मसाला हमारा भुन गया, ऑयल इसमें छोड़ दिया है। अब हम इसको गलने के लिए पानी शामिल कर देंगे, 1.5 लीटर के करीब गर्म पानी शामिल कर दिया। अब हम गोश्त को गलने देंगे। फिर हम 2 प्याली आटा गोल के वो डाल देंगे इसकी ग्रेवी बनाने के लिए। जी 2 प्याली हमने आटा ले लिया, आप अपनी ज़रूरत के मुताबिक लें। अब हम इसका गोल बना लेंगे। जी आटे का हमने गोल भी बना लिया, और इधर इसको पकते हुए 25-30 मिनट हो गए। 25-30 मिनट हो गए। अब हम इसको मिक्स करके इसमें आटे का गोलगा डाल देंगे, उसमें भी कोई 15-20-25 मिनट पकाएंगे।
जी 4 चम्मच हमने नमक भी ले लिया है, शामिल कर देंगे। आप अपनी ज़रूरत के मुताबिक शामिल करें और इसको मिक्स करके हल्की आंच पे अब हम पकने देंगे। जी हमने गर्म पानी करके और डाल दिया, अब हम इसको पकने देंगे। 20-25 दरमियानी आंच पे मिनट पकने देंगे। जी नारी हम आपको दिखा दें हमारे की आंच पे पक के, ये देखिए माशाल्लाह कितनी अच्छी होगी, घी भी छोड़ दिया। अब हम चूल्हा इसका बंद कर देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे और देखिए माशाल्लाह पक के कितनी अच्छी तैयार हुई और घी भी छोड़ दिया, घी ऑयल जो भी हमने डाला है। तो अब हम आपको डिश में निकाल के भी दिखा देते हैं। जी ये हमने डिश में निकाल के भी दिखा दी आपको। देखिए माशाल्लाह हमारी कितनी अच्छी निहारी तैयार हुई है और ये देखिए। बहुत शुक्रिया जी, हमारे चैनल को लाइक शेयर करें। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।